evening. Thank you. Is it okay if I stand here? Hello? आपका मॉनिटर बंद हो गया भाई साहब थोड़ा सा. या ओके. आई एम स्टिल नहीं, पहले सब थैंक्स कह देती हूँ जो SMS इंस्टीट्यूट को मुझे यहाँ दोबारा बुलाया है और इस आध्यात्मिक मंच पर मुझे मौका दिया है कि मैं भी कुछ कहूँ, गाऊँ और पेश करूँ. और आई एम स्टिल रीलिंग अंडर द इफेक्ट ऑफ भट्ट साहब टॉक कहूँ या जिंदगी का राज कहूँ. बस जितना मैं इनको जानती हूँ मैंने महसूस किया है कि आप कर्म योगी हैं और हर पल में नया जन्म लेकर जीते हैं. बहुत बिल्कुल छोटे बच्चे की तरह, जैसे उन्होंने बताया हमें, ही हैज दिस novelty for every moment, for everything beautiful. और जैसे गाना है, जो भी है बस यही एक पल है जी. बिल्कुल, मैं इनसे बहुत प्रेरित हूँ और जो उन्होंने कहा महसूस करती हूँ. और जो आज इन्होंने बोला है बहुत ही इंस्पायरिंग और बहुत बड़ी सीख है. और आप सचमुच गुरु समान हैं, मैं ये बहुत दिल से कहती हूँ. मैं बहुत प्रभावित हूँ भट्ट साहब के विचारों से. इज इट ओके इफ आई स्पीक इन हिंदी एज वेल, कि अंग्रेजी ही बोलना है जी? विदेशी भी है यहाँ? ओके ओके, सो आई मूव टू इंग्लिश. आई एम हियर टू introduce my my foster daughter, that is Sant Mirabai, to you. Aaj main aapko ek Meera yatra par, Meera tour par le jane wali hu. We are all here on a Kashi tour and part of that, this is a little subheading, Meera tour for you. Because Meera is my mission. I am inspired by her. Gandhi ji chose Meera as an inspirational figure for the modern Indian Renaissance, and it is my passion to make Meera a global icon. And one of the headings of this seminar is globalizing India's cultural heritage, and that's precisely what my obsession is. Mirabai is India's daughter, a non-violent rebel, our most loved 16th century saint poet, a woman born in the age of Sati Ghungat, who lived beyond her womanhood, like a cloud floating way above the noise of human society, like the calm ocean bed unaffected by turbulent surface waves. Management college hai to kahungi ke Meera was an exceptional manager, because she managed her life with her magan bhav by being in her engrossed state like a fragrant flower, oblivious of the pollution around her. Once detached, there's no wrong, ever immersed in my inner song, Meera says in life's ping pong, come what may, go along. Karna fakiri phir kya dilgiri, sada magan mein rehna ji. This is not the careless abandon of the irresponsible, but the carefree expansion of a limitless soul. In modern lingo, you could say, Meera is cool. She's a lady of liberty. When she faced persecution for her non-conformist ways, she neither struggled nor suffered heroically. She simply found it irrelevant. This equanimity is the key to management of life. Meera's prem bhav, anand bhav and magan bhav are the magic mantras to perfect management. Main atman hu, sharir nahi. Meera says, I'm soul, not body. Main atman hu, sharir nahi. Main bhavana hu, kisi samaj ka vichar nahi. मैं प्रेमी हूँ, प्रेमिका हूँ, केवल प्रेम नाम की जोगन. किसी संबंध की कड़ी नहीं, किसी परिवार की खूंटी से बंधी साकल नहीं मैं. दीज द लाइन्स फ्रॉम गुलजार साहब फ्रॉम मीरा दैट परफेक्टली कैप्चर द एसेंस ऑफ मीरानेस. मीरा इज एंशंट एंड मॉडर्न, एजलेस एंड टाइमलेस, अ प्रोपोनेंट ऑफ बाउंडलेस इमोशन लाइक अ पेरेनियल रिवर.
I grew up listening to Meera's songs sung by Lataji, and these etched Meera's image on my mind, that of an intense, pristine and blissful soul. And the beauty, simplicity and musical quality of her poetry mesmerized me through her songs. I got connected to her passion, her feminine longing for love, as well as her uninhibited self-expression. So every time I sang Payo Ji Maine Ram Ratan Dhan Payo, I would enter into such a state of bliss that I would easily lose myself in Meera's world. The word Meera means ocean or oasis, and I yearned to take this oasis of love to the world. Following my heart's call, I plunged into the Meera ocean in the belief that Meera would show me the way. Just as Meera surrendered to her mystic man, divine love is a novel road, the precious path pray show. Prem bhakti ro pant hi nyaro, humko gail bataja. I too surrendered myself to the saint poet, and Meera became my friend, guide and inspiration. And I embarked on the journey of song salation. Meri ek kitab chhapi hai jiska foreword Bhatt sahab ne likha hai. इसका नाम है मीरा एंड मी एंड द हियर, जिसमें मैंने मीरा बाई की कविताओं को अनुवादित किया है अंग्रेजी में, इस कोशिश में कि मीरा बाई की कविताओं को दुनिया की हर लड़की गाए गुनगुनाए, क्योंकि दुनिया भर के कलाकार हमारे यहाँ आते हैं और हमारे लोग उनका संगीत सुनने जाते हैं, पर कभी वो दिन भी आए जब कोई मुझ जैसी कलाकारा अमेरिका जाए और पता चले कि ब्रॉडवे पर एक शो हो रहा है मीरा बाई की जिंदगी पर, जिसमें सारी दुनिया के लोग मीराबाई को जानने आ रहे हैं, उसका गाना सुनने आ रहे हैं, ये मेरा ख्वाब है. मीरा'स पोएट्री इज सेंसिटिव एंड टेंडर, द केडेंसेस एंड प्रोसोडी ऑफ एन इंडियन सॉन्ग आर टफ टू ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश लैंग्वेज. मीरा'स पोएम्स आर इवन मोर डिफिकल्ट एज दे आर अ हेडी कॉम्बिनेशन ऑफ वर्ड्स, ट्यून एंड मूड, दैट इज व्हाई आई कॉल माय वर्क सॉन्ग सेलेक्शन. मुझे लगता है जैसे मीरा मेरी बेटी है. Like I am her agent, and it is my job to take her to her American, European or African Krishna. I have tried to explore Meera's universality so that my Indian friends overseas can take Meera to their children and help them understand their multicultural identity. To take Meera's music to the world, I have also recorded an album of these songs in a unique format, fusing the Hindi words with the English lyrics. And this is an effort to globalize our Indian heritage through one of the best ambassadors of love, that's Meera. Meera aur main hriday se hriday ka sambad hai, because Meera's heart mastishk nahi hriday hai. Meera ki kavitaon ki khoobsurti unki saadgi, lyrical musical bol aur ek samarpan bhav hai. Main khud ek eternal sur sadhak hoon. I draw inspiration for my sur sadhana, that is my pursuit for perfection in swar, from Meera's passion for the unseen perfect love. So aiye mere sath Meera ko jaane, discover kare. Kuch gaane aapko sunati hu mere anuvadit kiye hue aur record kiye hue. Jaise Gulzar sahab kehte hain ki pyar koi bol nahi, pyara awaaz nahi, ek khamoshi hai, सुनती है कहा करती है, सिर्फ एहसास है, रूह से महसूस करो. सिर्फ एहसास है मीरा भाव जी, शुक्रिया. बोलने से ज्यादा गाना अच्छा गाती हूँ क्योंकि गाना मेरा काम है. मीरा से मेरा बहुत पुराना रिश्ता है, पूर्व जन्म का, जन्म जन्मांतर का, युगों से जैसे मीरा को कृष्ण का इंतजार था. प्यार की शुरुआत को, पहले पायदान को हब कहते हैं, अट्रैक्शन कहते हैं, और 4 साल की मीरा को कृष्ण की छवि से प्यार हो गया था और वो उससे बहुत कुछ कहने लगी थी. एक कविता है मीरा बाई की, से सुनाती हूँ आपको. कहीं
गाने पे जरूर जोरदार तालियां बजाएगा। मीरा प्रेमिका है, मीरा इज एन इटर्नल टीनेजर, हर हार्ट इज एज वाइल्ड एंड रेकलेस अनशैकल्ड लाइक अ 16 ईयर ओल्ड। मीरा इज एन एवरी गर्ल हु इज लेड बाय हर हार्ट बाय हर पैशन। दिल की रहबरी में चलने वाले हर इंसान में मीरा है, हर उस नाव में जिसका ना खुदा जुनून है मीरा रहती है। मीरा एक मेघ है जिसकी बरसात युगों की प्यास बुझाती है, बस भीगने की तैयारी होनी चाहिए। तर्क के छाते लॉजिक के रेनकोट उतार फेंके, यकीन जानिए मीरा के रस की इस बरसात से रेगिस्तान में भी फूल खिल जाएंगे। इस मूसलाधार बरसात में दिव्य खुशियां बरस रही है मीरा महसूस कर रही है। मीरा डांसेस इन द रेन डांस ऑफ नेचर, शी सेंस हिज डिवाइन प्रेजेंस। व्हाट बिगर जॉय देन दिस, मीरा इज सोक्ड इन हिज डिवाइन प्रेजेंस इन हिज लव। इस ईश्वरीय प्रेम वर्षा में मीरा भीग चुकी है, उसका तन मन अभिभूत हो चुका है। इस बरसात में आप भी भीग सकते हैं, भीग जाएंगे। जब हृदय में भावातिरेक से बादल घुमड़ने लगते हैं, आप जान जाइए कि मीरा आ गई है, आप भीग चुके हैं। अब हव उंस में तब्दील हो चुका है, मीरा मेघ गगन पर है। प्रेम वर्षा बस शुरू होने वाली है, मन को भीगने दीजिए। So rain song, Barse Badariya Saavan ki. Saavan ki, Saavan ki, Barse Badariya Saavan ki, Saavan ki, Saavan ki, Saavan ki. Love is here.
कारवां की तलाश है ना तो हम सफर की तलाश है, मेरे शौक के खाना खराब को तेरी रह गुजर की तलाश है। ये वो तलाश है जिस तलाश के हासिल होने के बाद फिर कोई तलाश ही बाकी नहीं रहती। ये वो जुनून है, मैडनेस है, इश्क का तीसरा रंग, दैट ड्राइव यू टू परफेक्शन टू सक्सेस। इट इज द स्पिरिट दैट मेक्स एन आशा भोसले, सचिन तेंदुलकर, गुलजार साहब, रहमान एंड महेश भट्ट साहब। इट इज वॉट कंपेल्स राधा टू फॉलो द फ्लूट रिफ्रेन। एक मीरा यहाँ भी बैठी हुई थी, कहाँ चली गई हमारे पास, पूजा भट्ट, बनारस की गलियों में आज चांद निकला कहूंगी मैं उनके लिए। एक क्रेजी इन लव, एरी मैं तो प्रेम दीवानी, ये गीत है, इसे आपके लिए पेश करती हूँ। मेरता राजस्थान में जन्मी राजकुमारी थी, बताया जाता है बे इंतहा खूबसूरत थी। शी इज मैरिड इन टू द रॉयल फैमिली ऑफ चित्तौड़ एज पार्ट ऑफ अ पोलिटिकल अलायंस, बट मीरा बिलीव शी इज मैरिड टू कृष्णा। आमतौर पर पति को परमेश्वर मानने का रिवाज है, पर मीरा तो मीरा थी, उसने परमेश्वर को पति मान लिया, अपने कृष्ण के प्रेम को संबल बनाकर। कहते हैं मीरा विष का प्याला पी गई तो उसके विश्वास ने विष को अमृत बना दिया। I feel there is a Meera in every woman who strives for excellence and perfection, thereby forging an identity beyond her womanhood. Meera ne apni pehchan without aggression banayi. Although she was a beautiful woman who defied societal norms, stepped out of the mold of marriage, she is revered and loved throughout the country even today. Somewhere down the line, the gender identification fades and it becomes irrelevant that Meera was a woman. मीरा विद्रोही है परंतु आक्रामक नहीं। जब मीरा का विवाह हुआ तब बहु भोज में मांस चढ़ाया जा रहा था। मीरा ने कहा, देवी तो जगत जननी है, वो जीवन देती है लेती नहीं। जब महंत ने कहा कि राजपूत का घर है, तब मीरा बोली, तलवार बेजुबान पशुओं पर नहीं चलाया करते, ये कायरता है। मीरा ने अपनी स्वतंत्रता नारे लगाकर जोर लगाकर छीन कर नहीं पाई, सहज भाव में, जस्ट बाय बीइंग हरसेल्फ। एक बार हिंदू प्रीस्ट ने उनसे मिलने से इनकार कर दिया क्योंकि वो महिला है। मीरा ने कहा कि दुनिया में दी ओनली मैन इज दी ऑलमाइटी, द सोल हैज नो जेंडर। मेरे तो गिरधर गोपाल, ये मीरा की एक सिग्नेचर कविता है। द सॉन्ग इज मीरा जर्नी टू हर शाम। भक्ति मार्ग में एक एक पायदान चढ़कर मीरा अपने प्रभु
Gentle voice.